Alright guys, so how I fixed this was go to your system and एक बार system में आप पहुंच जाओगे, you can go to click system, go to displays और displays में जाके this was turned on for me, so I turned it off. It was on HDR mode. See, I didn't like it anyways, it's taking, I don't know what's happening here, so I turned it off. Then after that what I did was advanced display, this ये पड़ा हुआ था 60 हर्ट्ज में, मैंने उसको 50 हर्ट्ज में कर दिया बस. उसके बाद अभी तक मेरे को कोई भी डार्क या ब्लैक स्क्रीन कुछ भी नहीं हुआ. सो इट्स ऑल वर्किंग फाइन राइट नाउ. दैट्स हाउ यू सॉल्व योर ब्लैक स्क्रीन प्रॉब्लम. होप दिस हैज हेल्प्ड यू गाइस. जो आपने देखा अभी, ये हर बंदे का प्रॉब्लम है. लैपटॉप में जब आप काम करते हो यू फील लेज़ी, यू फील लेथार्जिक और बाद में काम करते करते आप सो जाओगे. ये मेरा सिर्फ प्रॉब्लम नहीं है, सबका प्रॉब्लम है. मेरा एक्चुअली सिस्टम जो है पिछले एक हफ्ता 10 दिन से, जब से Windows 11 अपडेट किया तब से आई एम हैविंग अ ह्यूज प्रॉब्लम ऑन माई सिस्टम. सो टुडे वी विल टॉक अबाउट दैट. तो जैसे कि देखा आपने, आई वॉज ऑन द बेड विद माई लैपटॉप एंड आफ्टर सम टाइम आई स्टार्टेड गेटिंग लेजी एंड जस्ट लाई डाउन. उसके बाद मैं बस सो ही गया. तो ये नॉर्मली बहुत लोग के साथ होता है, बहुत लोग के साथ. सो लैपटॉप, आई प्रिफर वर्किंग ऑन अ डेस्कटॉप rather than working on a laptop. Laptop is fine when you're traveling somewhere or things like that, तो उसके लिए आप लैपटॉप यूज़ कर सकते हो. लेकिन प्रोडक्टिव वर्क के लिए आई बिलीव दैट यू हैव टू हैव अ डेस्कटॉप. अभी मेरा प्रॉब्लम इधर क्या हो रहा है, इट्स नॉट दैट आई डोंट हैव अ डेस्कटॉप. आई लव वर्किंग ऑन अ डेस्कटॉप, आई हैव माई डेस्कटॉप. लेकिन प्रॉब्लम इधर है कि मैंने Windows 11 अपडेट किया. नाउ Windows 11 जो है, उन्होंने ही मुझे अपडेट भेजा कि भाई आप अपडेट कर सकते हो, आपके लिए अपडेट आ चुका है. बाद में जब अपडेट करने के लिए देखा तो उन्होंने बताया कि दिस सिस्टम डजंट सपोर्ट. अभी मेरा सिस्टम जो है, मैं लास्ट पैंडेमिक में मैंने खुद अपने हाथों से बनाया था. आई हैव टेकन ऑल दी मैक्सिमम लेटेस्ट वाला जो भी है सब कुछ लेके, हार्डवेयर ऑर्डर लेके मैंने बनाया था. एंड आई डोंट थिंक इज दैट ओल्ड कि Windows 11 सपोर्ट नहीं कर सकता. फिर उसके बाद आई वेंट ऑन यूट्यूब वीडियोज़, आई फाउंड देयर आर वेज. और दूसरे विंडोज़ का भी साइट में गया, पता चला कि हाँ उसमें जो है TPM समथिंग वो सब उसको एनेबल करेगा, तो यू कैन एक्चुअली डाउनलोड Windows 11 एंड यू कैन एक्चुअली स्टार्ट वर्किंग ऑन इट. नाउ ऑल दिस information is not given on Windows website that if you do that these kind of problems will happen because they have never tested it. So these are the issues which I'm facing right now. Now I'm not, my system is on, I'm not working on it. अभी तो सब कुछ सही है. लेकिन the moment I start working on it and I just minimize one window or I open another program which has got a lot of graphics, my just screen goes blank for a second, then it comes back again. I thought it is a problem with the HDMI cable. I changed the HDMI cable. Still, I got the same problem. I'm working on this. अभी प्रॉब्लम क्या हो रहा है मुझे कि अभी पिछले 10 दिन से जब से ये प्रॉब्लम होना शुरू किया, I got really frustrated and I just left where I was working. और वो 10 दिन मैंने ये छुआ भी नहीं. उसके बीच में मेरा तबीयत भी ख़राब हो गया था, आपने देखा होगा. तो आई जस्ट स्टॉप वर्किंग ऑन द डेस्कटॉप. और मैं लैपटॉप में अभी काम कर रहा था, मेरे जो वीडियो एडिट्स है सब कुछ मैं लैपटॉप में कर रहा था. वेयर इन माई मैकबुक, आई डोंट हैव अ मैकबुक प्रो, इट्स जस्ट अ सिंपल मैकबुक. इट कैन एडिट 1080p तक जो है फुल HD वीडियोस एडिट कर सकता है. लेकिन वेयर इट कम्स टू 4K, मैंने तो 4K भी नहीं एडिट किया था. मेरा जो लास्ट वीडियो था उसमें आई वॉज डूइंग 2.7K. It was spitting blood, bro. I mean, like, come on.
ऑफ कोर्स दैट कैन नॉट डू इट। आई मीन उसको बहुत ही छोटा सा ग्राफिक कार्ड है और उसके हिसाब से वो जो कर रहा है, बट स्टिल आई टू वर्क द होल डे टू एडिट दैट कंप्लीट व्लॉग। यू गेट मी? इसमें क्या है, आई कैन ईजिली वर्क ऑन 4K अप टू 8K। यू गेट मी व्हाट आई एम सेइंग? आई मीन लाइक आई हैव वर्कड ऑन 4K वेरी स्मूथली, कोई प्रॉब्लम नहीं था पहले। आई यूज प्रीमियर प्रो और मैंने 4K का फुटेजेस भी किया हुआ है और मैंने उसको एडिटिंग भी किया हुआ है, बहुत इजीली होता है। आई यूज प्रॉक्सीज, लेकिन इसमें तो प्रॉक्सीज भी नहीं काम करता। यू नो व्हाट आई एम सेइंग? सो दैट्स द प्रॉब्लम। लाइक यू नो इट्स रियली हार्ड एंड आई नीड अ बिगर स्क्रीन, नॉट ऑन अ लैपटॉप। और लैपटॉप में जब आप काम करते हो, आधा काम आपको हो जाता है, बाद में आप सो जाते हो, फिर सीधा दैट्स इट, यू जस्ट गेट लेथार्जिक। So this video I'm actually making to tell you guys, whoever has got a Windows system, please do not upgrade right now on Windows 11. Be happy with Windows 10. Windows 10 का support जो है 2025 तक आपको मिलेगा as per their website details। जो Windows का साइट में है microsoft.com में जाएगा तो आपको मिलेगा 2025 तक आपको इसका सपोर्ट मिलेगा। डेफिनेटली 2025 तक तो आप आराम से अपना Windows 10 यूज कर सकते हो। तो दोस्तों, इफ एनीबडी इज यूजिंग और अपग्रेडेड फ्रॉम Windows 10 टू Windows 11 और ऐसा प्रॉब्लम्स आपका कंटिन्यूसली रैंडमली आपका जो है ब्लैक स्क्रीन हो रहा है, तो जस्ट चेंज योर रिफ्रेश रेट। अभी तक तो मैं काम करो, अगर ऐसा कुछ प्रॉब्लम्स हुआ था, नहीं तो मेरे को हमेशा इससे पहले भी 5 मिनट के अंदर मेरा ऐसा आते रहता था और ऑफ होता था और ऑन होता था, ऑफ होता था ऑन होता था। अभी पिछले 10-15 मिनट में जैसे मैं आपको वीडियो भी रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ मैं, तब तक अभी तक तो कुछ हुआ नहीं है। सो दैट मीन्स ये रिफ्रेश रेट का मेन प्रॉब्लम है। और HDR मोड मैंने वो भी ऑन कर दिया, मुझे मालूम नहीं है, लेकिन मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। HDR मोड थोड़ा और ब्राइटनेस कर दिया तो उतना ही है, ज़्यादा कुछ मुझे फ़र्क दिखा नहीं। आई लाइक द कॉन्ट्रास्ट ऑन द स्क्रीन और मैंने नॉर्मल में रखा है। तो HDR मोड भी ऑफ कर दिया मैंने और रिफ्रेश रेट जो है मेरा 60 हर्ट्ज़ में था, जो मैंने 50 हर्ट्ज़ में कर दिया। आई डोंट नो एनीथिंग अबाउट दिस रिफ्रेश रेट। बेसिकली पर सेकंड कितना आपका डिस्प्ले रेट होता है उसके ऊपर हिसाब से रहता है, बट आई हैव चेंज दैट एंड आई थिंक इट हैज़ फिक्स माई प्रॉब्लम। नाउ आई एम हैप्पी दैट आई कैन वर्क ऑन माई सिस्टम basically to edit my videos and you know whatever work I'm doing. I really love my system when I'm working on my desktop because मेरा जो बुक्स है, किताबें हैं, सब कुछ है। और मेरा बेसिकली मेरे को ट्यूटोरियल भी करने का था, अभी शुरू करने का था, वो भी मैं रिकॉर्डिंग कर सकता हूँ, सब कुछ कर सकता हूँ बेसिकली डेस्कटॉप में रख के। आई होप बहुत लोग को ये हेल्प किया रहेगा एंड बस आज के लिए इतना ही। ज़्यादा बड़ा व्लॉग नहीं था, छोटा ही व्लॉग था, तो इट वॉज जस्ट काइंड ऑफ अ ट्रबल शूटिंग व्लॉग। So hopefully I think some people must have got some help on this. चलिए दोस्तों, मिलते हैं छोटी सी ब्रेक के बाद। धन्यवाद।